बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं इसरार बेनिफिट्स फॉर ऑल पीपल्स यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का टॉपिक है कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग करने वाला हूं और देखने वाले हैं क्या क्या है इसमें। इससे पहले 2 दिन पहले मैंने एक वीडियो बना कर दिया था वो भी कीबोर्ड था और वो टीवीएस कंपनी का कीबोर्ड था, जो कि जो मॉडल मैंने मंगवाया था वो मॉडल अमेज़ोन ने नहीं भेजा था, तो उसको मैंने वापस करके और फिर ये दूसरा मंगवाया हूँ जो अमेज़ोन कंपनी का ही है। ये अमेज़ोन कंपनी का आप देख सकते हैं। तो इसका अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ, बने रहे मेरे साथ, देखते रहें इस वीडियो को। ये देखिए, इसको खोला, रैपिंग किया गया है। ये देखिए, खोल दिया इसको और ये उतार दिया और इसके बॉक्स को अब खोल रहा हूँ। ये देखिए, ये काटा। ये देखिए, कीबोर्ड निकला। ये माशाल्लाह कीबोर्ड बहुत अच्छा है लुक वाइज। और ये देखिए, इसकी वायर भी उससे काफ़ी मोटी वायर है। और ये है आपका लीड केबल, देखिए। और ये पन्नी हटाया, ये देखिए माशाल्लाह कितना बेहतरीन लुक वाइज है। इधर से ये पतला है, इधर से चौड़ा है। ये हाइट इधर बढ़ाया गया है इसको, ताकि ये रखने में टेपर रखी जा सके। तो अब इसको हम लगा करके देखते हैं। ये देखिए, इस पर पन्नी का ये रेपर भी किया गया है ताकि गर्द और मिट्टी वगैरह इन की के अंदर न जा सके। ये तो इससे काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब इसको मैं अब ये इसकी केबल जो है मैं इंसर्ट कर रहा हूँ और फिर इसको ऑन करके देखता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये इंसर्ट किया पिन इसका। पहले यहाँ पर इसका इंसर्ट हो रहा था पिन, पहले यहाँ पर था जो, क्योंकि उसका केबल दूसरा था पिन और ये इसका दूसरा पिन है, तो इसलिए यहाँ इंसर्ट किया। बस इंसर्ट हो गया। अब ऑन करते हैं। ये देखिए, कंप्यूटर को बंद करके तब उस पिन को इंसर्ट किया था। अब ये खुल रहा है कंप्यूटर। ये देखिए दोस्तों, ये अमेज़ोन का जो कीबोर्ड है, इसके अंदर ये सिस्टम, जो ये ग्रीन लाइट यहाँ देख रहे हैं, ये नम लॉक के ऊपर ग्रीन लाइट दी गई है। जबकि वो जो पहले परसों मंगवाया था जो कीबोर्ड, उसमें यहाँ पर ऊपर 3 लाइटें थीं, जो कि इसमें काफ़ी एक चेंजेस है और काफ़ी अच्छा यहाँ पे लग रहा है। इस नम लॉक के ऊपर आप देख सकते हैं ये लाइट जल रही है। अब कंप्यूटर खुल गया। अब मैं इसको चालू करके देखता हूँ। ये देखिए दोस्तों, कैप्स लॉक को दबाने पर भी इसमें भी लाइट जल रही है। ये देखिए, लाइट इसमें जल गई। माशाल्लाह, ये कितना बढ़िया। ये यहीं पर बटन के ऊपर ही ये लाइट दिया गया है, जो कि पहले के सारे कीबोर्डों के अंदर यहाँ पे लाइट दिया रहता था, जो कि एक नॉर्मल नए सीखने वाले, कंप्यूटर सीखने वाले को वो समझ में नहीं आता था कि वो लाइट क्यों जलती है या नहीं जलती है। अगर उसे पता होता था तब तो पता है, वरना नहीं पता लगता था। अब ये यहाँ चूँकि देखिए, दबाने पर ये बंद हो जा रही है और दबाने पर ये चल रही है, तो इससे किसी भी एक नए सीखने वाले को भी, नए यूज़र को भी पता चल जाएगा कि हाँ, ये इस बटन को दबाने से ही लाइट जली है। तो ये काफ़ी खूबसूरत और काफ़ी अच्छा इसमें सिस्टम दे रखा है। तो दोस्तों, फाइनली अब देखिए, यहाँ देख लेते हैं जो परसेंटेज का प्रॉब्लम था इसमें, जो पुराना हमारा कीबोर्ड था। अब वहाँ पर देखिए, शिफ्ट दबा करके मैं ये शिफ्ट दबाया और ये परसेंट दबाया। देखिए, परसेंट दबाया। अब वहाँ देखिए परसेंट आ गया, जो कि पहले वाले कीबोर्ड में नहीं आ रहा था। तो मेन हमारा यही मकसद था दोस्तों, और ये काफ़ी मुझे अच्छा लगा कीबोर्ड। तो आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में बताएं, और अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। दोस्तों, एक चीज़ और आपको दिखा दूं। ये देखिए, अमेज़ोन बेसिक्स, ये इसी कंपनी का कीबोर्ड है और ये शायद नया ही निकला है। कुछ दिनों से पहले अमेज़ोन का नहीं आता था, लेकिन अच्छा, काफ़ी अच्छा है। और इसकी ये आप देख सकते हैं, विड्थ भी काफ़ी चौड़ा है वो जो पुराने कीबोर्ड थे उनसे।
और इसके बैक साइड में देख लेते हैं कि जो चीज़ हमने मंगाया था सेम वही है या कुछ कंपनी ने फ़र्क कर दिया है। ये देखिए सब कुछ सेम है। एक बार ऐसे पलट के देख लेता हूँ। ये देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे KU मॉडल नंबर KU 0833 जो कि अमेज़ोन के वेबसाइट पर भी यही नंबर है। और ये असाइन देखिए B005EOWBHC ये सेम है जो मैंने अमेज़ोन के साइट पर देखा था। तो अब मुझे इससे तसल्ली हो गई कि हाँ, मैंने जो चीज़ मंगाया और जिसका पैसा 599 रुपये में भरा हूँ सेम चीज़ है। जबकि जो कल आया था, परसों आया था TVS कंपनी का, उसका नंबर मैच नहीं हो रहा था और ना ही कहीं नंबर लिखा था। तो उसमें ज़रूर मुझे लग रहा था घपला किया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं इसरार बेनिफिट्स फॉर ऑल पीपल्स यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आप अमेज़ोन से कोई सामान इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम मंगाते हैं और कंपनी आपको उसी से मिलता जुलता मॉडल पैसे कुछ और लेती है और शो करती है मॉडल कुछ और दिखाती है, भेज देती है कुछ और आप लोगों को पता नहीं चलता। आप तो समझते हैं वही कंपनी है, सब कुछ सेम है, तो ठीक है। लेकिन आप ज़रूर उसे चेक कर लिया करें कि ये सेम मॉडल भेजा है या नहीं। जैसा कि मैंने अभी आपको एक वीडियो बना के दिया था जो कीबोर्ड से रिलेटेड था। मैंने पहले मंगाया था कीबोर्ड उसका TVS कंपनी का, जिसमें जो अमेज़ोन के साइट पर उसका नंबर कुछ और दिखाया था और भेजा कुछ और था। जो भेजा था वो 463 रुपये का था, जबकि मैंने पे किया था उसको 555 रुपया। मुझे 555 रुपये का शो किया गया था, लेकिन भेज दिया गया था 463 रुपये वाला मॉडल। तो ऐसे धोखा करती है अमेज़ोन कंपनियां भी, तो आप लोग भी इसे सचेत रहें। तो मैंने आज जो मंगाया है दोबारा उसको वापस करने के बाद में कि अमेज़ोन कंपनी का ही मंगाया, वो TVS कंपनी का था, ये अमेज़ोन कंपनी का ही है। तो देख सकते हैं आप, ये जैसा कि आप ये स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। ये 600 रुपये का है, वो 555 रुपये का था, ये 599 रुपये का है, देख सकते हैं। तो ये बोर्ड मैंने मंगाया है और इसका हाईलाइट इसमें जा कर के मोर में इसका डिटेल्स देखता हूँ। ये देखिए डिटेल्स में आ गया, अभी पहुँच रहा हूँ, डिटेल्स में पहुँच रहा हूँ। ये देखिए, हाँ, ये डिटेल्स आ गया इसका। तो देख सकते हैं ये प्रोडक्ट इन्फॉर्मेशन। तो इसमें नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ ओरिजिन चाइना, कलर ब्लैक और ये 25 और ये सब कुछ लिखा। मॉडल नंबर पे देखिए, आते हैं मॉडल नंबर पे देखते हैं। एक मिनट, ये देखिए मैं आपको मॉडल नंबर दिखा रहा हूँ। ये देखिए ये लिखा है यहाँ पे, ये देखिए ये मॉडल नंबर KU 0833 और उसके नीचे ये देखिए ये लिखा है असाइन B005 EOWBHC असाइन। तो ये दो चीज़ें ज़रूर दोस्तों देख लें। तो ये ही मैंने अभी कीबोर्ड पे देख रहा हूँ, मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ वो भी। तो ये देखिए दोस्तों, इसका मॉडल नंबर मैं आपको दिखा दे रहा हूँ जो कीबोर्ड के बैक साइड में है। तो ये इसमें आप देख सकते हैं सेम मॉडल नंबर, असाइन नंबर सब कुछ सेम है। जैसा कि मैंने अभी आपको इसके अमेज़ोन के साइट पर दिखाया था वैसे ही सेम है। तो दोस्तों, इस तरह से आप अमेज़ोन की धोखाधड़ी से बच सकते हैं। दोस्तों, इस तरह से आप चेक कर लिया करें। अगर आपको लगता है गलत है तो इस पर भी आप अगर कहेंगे तो मैं वीडियो बना दूंगा कि कैसे आप उस पर जाके कंप्लेंट कर सकते हैं। तो इसमें आप कंप्लेंट भी कर सकते हैं। कंप्लेंट का वैसे मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ कहाँ से कंप्लेंट करेंगे। आप देखिए यहाँ से मैं बैक जाता हूँ और ये देखिए ये जहाँ से डिलीवरी टुडे, आज डिलीवरी मिला है, और इसके नीचे आप देख सकते हैं कि ये ट्रैक पैकेज है, यहाँ पर लिखा है, और ये लिखा है रिटर्न आवर रिप्लेस आइटम। तो इसके ऊपर जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो ये देखिए इस पर क्लिक करते ही अब यहाँ देखिए ऑप्शन खुल करके आ गया जहाँ पे लिखा है परफॉर्मेंस। ये देखिए लिखा है परफॉर्मेंस और क्वालिटी
नॉट एडिक्वेट, जो कि ऊपर लिखा है वाई आर यू रिटर्निंग दिस। तो आप इसमें जो भी प्रॉब्लम है, ये देखिए 1 2 3 4 5 6 तरह का प्रॉब्लम इसमें लिखा है। अगर इसमें से कोई सा भी प्रॉब्लम है, आप इस पर क्लिक करके उसको सेलेक्ट करके और फिर आप रिटर्न कर सकते हैं, तो पूरे पैसे आपके वापस हो जाएंगे। आप देखिए, जैसे मैं पिछले वाले वीडियो जो बनाया था जिसमें वो सेम मॉडल नहीं भेजा था, तो मैंने यहाँ पर क्लिक मारा था। ये देखिए, ये जो रॉन्ग आइटम वाज नॉट, ये देखिए जहाँ लिखा है कि रॉन्ग आइटम भेजा गया था, गलत आइटम था, तो मैं इसलिए वापस कर रहा हूँ। तो मेरे पूरे पैसे रिफंड हुए 555 रुपये। वो अगर आप देखना चाहते हैं तो वो भी मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर है 555 रुपये का, अभी दिखाता हूँ। ये देखिए रिफंडेड, आप देख सकते हैं यहाँ पे। ये देखिए, ये जो है वो वाला है, देखिए रिफंडेड। ये वी आर एक्सपेक्टिंग योर रिटर्न, योर रिफंड हैज़ बिन इशूड, यानी 555 रुपये मेरा इशू हो चुका है। 2-3 दिन के अंदर वो मेरे बैंक अकाउंट में पहुंच जाएगा। तो स्टेटस जैसे जानना है, देखिए यहाँ पर लिखा है ये व्यू रिटर्न एंड स्टेटस, तो ये भी मैं देख लेता हूँ स्टेटस इसका क्या है। ये देख सकते हैं आप, यहाँ लिख रहा है यू हैव ऑलरेडी रिक्वेस्टेड रिटर्न ऑफ दिस आइटम, रिटर्न इन ट्रांजिट। ये देखिए 555 रुपया आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये लिखा है 555। ये देखिए 555 रिफंड इशूड ऑन दिसंबर 19, यानी 19 को ये इशू हो चुका है। अब 1-2 दिन में हमारे अकाउंट में पहुंच जाएगा। तो दोस्तों, इस तरह से आप रिटर्न कर सकते हैं। अमेज़ोन से कोई गलत सामान आ गया है तो बिल्कुल आपका पूरा पैसा रिफ़ंड होगा, लेकिन लीगल और जो वाजिब रिफ़ंड का जो इशू है वो आप डालेंगे तभी जा कर के अच्छा होगा। तो इस तरह से दोस्तों रिफ़ंड कर सकते हैं। ये वीडियो फाइनली आपको कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो।